तशरीफ लाने वाले हैं। सैयद गुलाम जिलानी साहब निकला की आमद होने वाली है और इनके बाद फिर इंशाअल्लाह अज़ीज़ कारी निसार साहब निकला की तकरीर होगी। नारे तकबीर, नारे रिसालत, मसलके आला हज़रत तालिबी व तामीरी कॉन्फ्रेंस मुफ्ती गुलाम अली अशरफी साहब मिला। नारे तकबीर, नारे बैठे सभी हज़रात बैठ जाए। हज़रात देखिए, हमें पता है नेकियों के पीछे कोई नहीं भागता है, बुराई के पीछे सारा ज़माना भागता हुआ नजर आता है। कव्वाली में सामने बांस लगाना पड़ता है, लोग उछल कर आ जाते हैं सामने, लेकिन जलसों के